हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। पहले तो बहुत सारा थैंक यू कि आपने मेरे पहले 2 वीडियो को ऐसे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया, इसलिए। और मेरा वो श्रीमान वाला ड्राइंग था, मेरा सबसे अच्छा ड्राइंग था वो श्रीमान वाला, इसलिए बहुत सारा धन्यवाद। आज मैं आपके लिए ये अनबॉक्सिंग वीडियो लाया हूँ। मैंने परसों इसको अमेज़न से बाय किया था, टोंगो मोनो इरेजर। चलिए शुरू करते हैं इस टाइम। ये मेरा छोटा सा कटर, ये मुझको अमेज़न से 315 रुपये में तो अमेज़न से 315 रुपये के प्राइस में निकले। इसको रखते हैं साइड, इसके अंदर कुछ नहीं है, बिल्कुल खाली। ये है टोंगो मोनो इरेजर, लिख रहे हैं। तो मैं इसकी अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। पेन जैसा मिलता है, इस पे लिखा है टोंगो मोनो 0 इरेजर। और इसके साथ जो एक्स्ट्रा रिफिल मिलती है तो मैं खोल के दिखाता हूँ। अंदर डाल देता हूँ अभी तो, इसको साइड में करते हैं। ये है टोंगो मोनो इरेजर। इसका यूज हमें गाइज डिटेलिंग वर्क के लिए होता है और आपका ड्राइंग रियलिस्टिक लगने के लिए, दिखने के लिए ये अच्छा होता है। जैसे कि ये इसका स्टाइल हुआ, फिर छोटी डिटेलिंग जैसी वो इससे वो अच्छी खासी आती है। पहले में वो हमारा रबर होता है ना, उसको काट के मैं यूज करता था। अभी इसके अंदर ये ऐसे प्लास्टिक है, इसके अंदर ये ऐसे ये हमारा लीड पेंसिल होता है, इसके जैसे आपको मैं इसका यूज करके दिखाता हूँ। चलिए गाइस, तो अब मैं आपका इसको यूज करके दिखाता हूँ। मैं एक रफ पेपर ले लाऊं। ये मेरी 8B वाली फाइबर कैस्टल की पेंसिल है। उससे मैं यहाँ 2 जगह पर शेडिंग कर रहा। ओके गाइस, सो इसको ब्लेंड करके लेता हूँ। इसको बोलते हैं ब्लेंडिंग स्टम्प। ये कुछ पुराना हो गया है, बहुत दिनों से मैं यूज कर रहा हूँ। इससे ब्लेंडिंग बहुत अच्छी होती है। ये कितनी अच्छी तरीके से ब्लेंड हो रहा है। अब मैं आपको मेरा पुराने वाला तरीका बताता हूँ। ये मेरा इरेजर, मैंने इसको शार्प करी है। ये देखो, ये पहले वाला, तो ये देखो ऐसे काट के मैंने इसको मिट्टी लगाया। तो मेरा ये पहले वाला तरीका था। ये कहीं भी तो ज़्यादा बड़ा होता था, कहीं पे ज़्यादा पतला होता था। तो इसलिए मैंने सर्च किया कि शेडिंग और डिटेलिंग करने के लिए कौन सा अच्छा इरेजर, तो मुझे मार्केट में ये मिला टोंगो मोनो इरेजर। हमारी लेड पेंसिल होती है ना,
उसके जैसे ही है। इसमें भी एक लीड होता है, वो रबर का लीड होता है। ये देखिए, ऐसे देखिए। अब मैं इससे इसका यूज करके दिखाता हूँ। ये देखिए गाइस, कितनी अच्छी तरीके से ये डिटेलिंग को निखार रहा है। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग माय वीडियो। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। आपके ही लाइक और सब्सक्राइब से मुझे मोटिवेशन मिलती है आगे वीडियो बनाने के लिए। थैंक यू गाइस।